ରାଷ୍ଟ୍ରପତିଙ୍କ ଦୀକ୍ଷାନ୍ତ ଭାଷଣ ବେଳେ ବିଜୁଳି ଚାଲିଗଲା। ବାରିପଦା ମହାରାଜା ଶ୍ରୀ ରାମଚନ୍ଦ୍ର ଭଞ୍ଜଦେବ ବିଶ୍ୱବିଦ୍ୟାଳୟର ସମାବର୍ତ୍ତନ ଉତ୍ସବରେ ଅନ୍ଧାରରେ ଭାଷଣ ଦେଲେ ରାଷ୍ଟ୍ରପତି ଦ୍ରୌପଦୀ ମୁର୍ମୁ। ସେ ଭାଷଣ ଦେବାର କିଛି ସମୟ ପରେ ହିଁ ଅଚାନକ ବିଜୁଳି ଚାଲିଯାଇଥିଲା। କୌଣସି ବିକଳ୍ପ ବ୍ୟବସ୍ଥା ହୋଇପାରିନଥିଲା। ଅଳ୍ପ ଆଲୁଅରେ ନିଜ ଭାଷଣ ଜାରି ରଖିଥିଲେ ମହାମହିମ। ତେବେ ଘଟଣାକୁ ସକାରାତ୍ମକ ଭାବରେ ନେଇ ପରିସ୍ଥିତି ସହିତ ନିଜକୁ ଖାପ ଖୁଆଇ ନେଇଥିଲେ ଏବଂ କବିତାଟିଏ ଗାଇଥିଲେ। ମାଧର ମାନସିଂଙ୍କ ଅନୁବାଦ କବିତାରୁ ପଦେ ଗାଇଥିଲେ ରାଷ୍ଟ୍ରପତି, ସୁନ୍ଦର ଯେତିକି ଅନ୍ଧାର ସେତିକି ଏଇ ଯେ ଗହନ ବନ, ତେଣୁ ତୁ ଆପଣା ସଂକଳ୍ପେ ଅଟଳ ଅଚଳ ରହରେ ମନ। ବିଦ୍ୟୁତ୍ ବିଭ୍ରାଟ ନେଇ ଜରୁରୀ ବୈଠକ ଡାକି ଆଲୋଚନା କରିଛନ୍ତି କେନ୍ଦ୍ରାଞ୍ଚଳ RDC ସୁରେଶ ଚନ୍ଦ୍ର ଦଳାଇ। ବିଦ୍ୟୁତ୍ ବିଭ୍ରାଟ ଘଟଣାକୁ ଗୁରୁତ୍ୱର ସହିତ ନେଇଛି ପ୍ରଶାସନ ଏବଂ ବିଧିବଦ୍ଧ ତଦନ୍ତ ହେବ। ତଦନ୍ତ ପରେ କାର୍ଯ୍ୟାନୁଷ୍ଠାନ ନିଆଯିବ ବୋଲି RDC କହିଛନ୍ତି। ଏହି ଘଟଣାରେ ଜଣେ ଠିକା ଇଲେକ୍ଟ୍ରିସିଆନ ସସ୍ପେଣ୍ଡ ହୋଇଛନ୍ତି। ମୁଁ ଏଠି ଗୋଟେ କଥା ମନେ ରଖୁଛି, ଅନ୍ଧାର ଯେତିକି ଆଲୋକ ସେତିକି ଏହି ଯେ ଜହନ ବନ, ଚାଲିବି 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 ନ ପଡ଼ିବି ତ କି ମୁଦି ବାହାଘରୁ ଆଖି। ଆଜି ଆମେ ଅନ୍ଧାରରେ ବସିଛୁ, କିନ୍ତୁ ଅନ୍ଧାର ଏବଂ ଆଲୋ ସବୁକୁ ଆମେ ସମାନ ଭାବରେ ନେବା। ଏ ବିଷୟରେ ଆମର ବିଧିବଦ୍ଧ ତଦନ୍ତ ହେବ। ତଦନ୍ତ ପରେ ଯାହା ବିଧିବଦ୍ଧ ଆକ୍ସନ ନିଆଯିବ, ତଦନ୍ତ ପରେ ଜଣାପଡ଼ିବ ଯେ କିଏ ଏ ବିଷୟରେ କାହାର ଦୋଷ ତ୍ରୁଟି ଅଛି। ପ୍ରାଥମିକ ତଦନ୍ତରୁ କ'ଣ ଜଣାପଡ଼ୁଛି? ଆପଣ ତ ପ୍ରଥମେ ତ କିଛି ତଦନ୍ତ କରିଥିବେ, ଜାଣିଥିବେ ଯେ କ'ଣ ପାଇଁ? ବର୍ତ୍ତମାନ ସୁଦ୍ଧା ଆମେ ତଦନ୍ତ କିଛି କରୁନୁ। ତଦନ୍ତ କରିସାରିବା ପରେ ଜଣାପଡ଼ିବ, ଆମେ ଅନୁମାନ କରୁ ଟେକ୍ନିକାଲ ଫେଲିୟର, କିନ୍ତୁ କ'ଣ ସେଥିପାଇଁ କିଏ ଦାୟୀ ସେ ବିଷୟରେ ଜଣାପଡ଼ିବା ପରେ ବିଧିବଦ୍ଧ ଆକ୍ସନ। ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ତଦନ୍ତ ନ ହୋଇଛି, ସେପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆମେ ଏ ବିଷୟରେ ବିଶେଷ କିଛି କହିପାରିବା ନାହିଁ। ରାଷ୍ଟ୍ରପତିଙ୍କ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମରେ ଏଭଳି ଅବ୍ୟବସ୍ଥା ହେଲା କେମିତି? କେମିତି ହେଲା ବିଦ୍ୟୁତ୍ ବିଭ୍ରାଟ? କେଉଁ ପରିସ୍ଥିତିରେ ବିଜୁଳି ଚାଲିଗଲା? ଏସି ଏବଂ ମାଇକ୍ରୋଫୋନ୍ ଚାଲୁଥିବା ବେଳେ ବିଜୁଳି କଟିଲା କେମିତି? ଇଣ୍ଟର୍ନାଲ୍ ୱାଇରିଂରେ ସମସ୍ୟା ଥିଲା କି, ନା ଅନ୍ୟ କୌଣସି କାରଣରୁ 9 ମିନିଟ୍ ଧରି ବିଜୁଳି ଚାଲିଗଲା? ବିଦ୍ୟୁତ୍ ବିଭ୍ରାଟ ପାଇଁ ବିକଳ୍ପ ବ୍ୟବସ୍ଥା କରାଯାଇଥିଲା ନା ନାହିଁ? ଜେନେରେଟର ବ୍ୟବସ୍ଥା ହୋଇଥିଲା ନା ନାହିଁ? ଆଉ ଏଥିପାଇଁ କିଏ ଦାୟୀ ତା'ର ତଦନ୍ତ କରି ତୁରନ୍ତ କାର୍ଯ୍ୟାନୁଷ୍ଠାନ ନିଆଯିବ ବୋଲି ଜଣାପଡ଼ିଛି। ଦେଶର ପ୍ରଥମ ନାଗରିକ ଅନ୍ଧାରରେ ରହିବାକୁ ନେଇ ପ୍ରଶ୍ନବାଚୀ ସୃଷ୍ଟି ହୋଇଛି। ଏ ଘଟଣାରେ କ୍ଷମା ମାଗିଛନ୍ତି ବିଶ୍ୱବିଦ୍ୟାଳୟ କୁଳପତି ସନ୍ତୋଷ କୁମାର ତ୍ରିପାଠୀ। ସେ କହିଛନ୍ତି ବିକଳ୍ପ ବ୍ୟବସ୍ଥା ଥିଲା, କିନ୍ତୁ କାହିଁକି ବିଜୁଳି କଟିଲା ତା'ର ତଦନ୍ତ ହେବ। ତଦନ୍ତ ପାଇଁ ଏକ 3 ଜଣିଆ କମିଟି ଗଠନ କରାଯାଇଛି। ଆସନ୍ତା 12 ତାରିଖ ସୁଦ୍ଧା କମିଟି ରିପୋର୍ଟ ଦେବ। ଜିନିଷ ବୁଝୁଥିଲେ ଇଲେକ୍ଟ୍ରିସିଆନ, ତାଙ୍କୁ ଆମେ କାର୍ଯ୍ୟରୁ ନିଲମ୍ବିତ କରିଛୁ। ଆଉ ବାହାର କରିବା ପାଇଁ ବାଟ ଦରକାର, ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ତ ବାହାର କରିହେବ ନାହିଁ, ତେଣୁ ବାହାର ତ କରି ଦାୟିତ୍ୱରେ ଯେଉଁମାନେ ଦାୟିତ୍ୱରେ ଥିଲେ ସେ ତ ନଥିଲେ ନା, ଅଧିକାରୀ କେହି ନାହାନ୍ତି ବିଶ୍ୱବିଦ୍ୟାଳୟକୁ, ଆଉ ଇଲେକ୍ଟ୍ରିକାଲ ଅଧିକାରୀ ଦିଆଯାଉ ନାହିଁ। ଲେଖିଛି ଯେ 12 ତାରିଖ ସୁଦ୍ଧା ରିପୋର୍ଟ ଦେବେ ସେମାନେ। ଏଇ ଯେଉଁ 3 ଜଣିଆ କମିଟି, ଚେୟାରମ୍ୟାନ, ରେଜିଷ୍ଟ୍ରାର ଆଉ ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ଅଫିସର, ସେମାନେ ଇଣ୍ଟର୍ନାଲ ରିପୋର୍ଟ ଦେଲା ପରେ ଆମେ ତାକୁ ଗୋଟେ ଇଲେକ୍ଟ୍ରିକାଲ ଏକ୍ସପର୍ଟଙ୍କୁ ଧରିକି ତାକୁ ତଦନ୍ତ କରିକି ଯାହା ହେଲେ ଆମେ ଆକ୍ସନ ନେବୁ। ଆକ୍ଚୁଆଲି ଇଡ଼କୋ ଦ୍ୱାରା ମେଣ୍ଟେନ୍ ହେଉଥିଲା, ସେମାନେ ସେ ହଲ୍ଟା ମେଣ୍ଟେନ୍ କରୁଥିଲେ ଇଲେକ୍ଟ୍ରିସିଟି, କିଛି ଏଇଟା ହେବା ଉଚିତ ନୁହଁ। କିନ୍ତୁ ରାଷ୍ଟ୍ରପତିଙ୍କ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ଏମିତି ଘଟିଛି, ମୁଁ ବହୁତ ଦୁଃଖିତ। ଯାହା କାର୍ଯ୍ୟାନୁଷ୍ଠାନ ହେବ, ଯଦି ଇସ୍ତଫା ଦେବାକୁ ଦରକାର ପଡ଼େ ମୁଁ ବି ଦେଇଛି। TPNODL'ର CEO ଭାସ୍କର ସରକାର କହିଛନ୍ତି ଆମର କୌଣସି ସମସ୍ୟା ନଥିଲା, ଇଣ୍ଟର୍ନାଲ ୱାଇରିଂ ଯୋଗୁଁ ଏଭଳି ସମସ୍ୟା ଦେଖିବାକୁ ମିଳିଥିଲା। 2ଟି ଜେନେରେଟରର ବ୍ୟବସ୍ଥା କରାଯାଇଥିଲା, ଏସି ଏବଂ ସାଉଣ୍ଡ ସିଷ୍ଟମ ଠିକ୍ ଥିଲା, ଇଣ୍ଟର୍ନାଲ ୱାଇରିଂ ଖରାପ ହୋଇଯିବାରୁ କେବଳ ବିଜୁଳି କଟିଥିବା ସେ ସଫେଇ ଦେଇଛନ୍ତି। जो आज जो कॉन्वोकेशन सेरेमनी था यूनिवर्सिटी में, वो जो रूम में बैठी थी, उस रूम का जो इंटरनल वायरिंग था लाइटिंग का, वो इंटरनल वायरिंग में कुछ फॉल्ट हो गया था। दैट इज अंडर द परव्यू ऑफ इडको, एंड इडको इमीडिएटली उसको रिपेयर करके चालू किया। जितना टाइम लगा उसके अंदर, हमारे तरफ से जो डिस्कॉम की तरफ से जो ज्यूरिसडिक्शन है वहाँ पे हमारा कोई प्रॉब्लम नहीं था। 2 हमारा डीजी सेट चालू था, हमारा यहाँ पे जो हमारे कनेक्शन भी, जो हमारे डिस्कॉम का जो सप्लाई लाइन है वो भी चालू था। ओपीडी सेल के तरफ से भी कोई प्रॉब्लम नहीं था। सो इसमें डिस्कॉम का परव्यू में नहीं आता। वो इंटरनल रूम के अंदर एसी चालू था, साउंड सिस्टम चालू था, सिर्फ लाइट बंद हो गया था थोड़ी देर के लिए, बिकॉज उसका जो इंटरनल वायरिंग में फॉल्ट हो गया था, हो सकता है ड्यू टू ओवरलोड और समथिंग। जो इडको हैज टेकन केयर इमीडिएटली विद देयर ओन पीपल, हमारे डिस्कॉम के तरफ के जो स्टैंड बाय गैंग थे वो बाहर ही बैठे थे,
उनको वो बुलाया नहीं, वो अपने लोगों से इमीडिएटली इटको ने उसको अटेंड किया और चालू किया। कुछ भी इशू नहीं था, हमारे डीजी सेट चालू था, चालू करके रखे थे, उसमें भी कोई सप्लाई इंटरप्शन नहीं था। हमारे जो अपना जो लाइन है उसमें भी कोई सप्लाई इंटरप्शन नहीं था, ना तो ओपीडी सेल से कुछ प्रॉब्लम था। अनफॉर्चुनेट सिचुएशन जो राइज है रिगार्डिंग ट्रिपिंग ऑफ लाइट इन साइड द कन्वेंस हॉल ऑफ द यूनिवर्सिटी, तो सेठी आम जहाँ बर्तमान डाटा नौ आम एंड्रु आम एक्सटर्नाल इलेक्ट्रिफिकेशन सैड्रु आम तीनटा डीजी प्रोविजन फ्रम आवर सैड वन डीजी यूनिवर्सिटी गोटे एक्जिस्टिंग डीजी थिला प्लस इडको सैड गोटे डीजी थिला, आमे आमर पावर सपोर्ट को एनश्योर करने एक्सटर्नाल सैड्रु आम 100% प्रिकसन नहींलु तार इंटरनाल आरेंजमेंट रखिलु। एट द टाइम ऑफ ट्रिपिंग आम गोटे लोड एनालिसिस कलु, से लोड ऑन थिला, एसी एंड साउंड सिस्टम वाज रनिंग कंडीशन आमर, तापर लाइटा ट्रिप थिला सेटा आम इमीडिएटली जे इडकोर इंटरनाल वायरिंग जे ये करते जोजोग कलापर से फिजिकली प्रेजेन्ट थे जोजोग कलापर दे हैव मेंटेन्ड किसी समय पर सप्लाई रिस्टोर है। अधिक सूचना पे हम सहित सत्यजित सोम मयूरभंज ब्यूरो हेड अच्छा। सत्यजित आमर किसी दोष नहीं यह कही अनेक सफे देवारे व्यस्त, किंतु कहीं तार कारण केते बेले जना पड़िबो एवं एतिकी तत्परता पूर्वरु जदि थांता बोध हे भली घटना देखिया को मिलनता कि निश्चित भाव राजस्थान देखो तो जे भली तत्परता एबे देखाय जदि प्रशासन कोहंतु से टीपीएनओडीएल कोहंतु कि से विश्वविद्यालय कर्तृपक्ष कोहंतु जदि एही तत्परता पूर्वरु देखाय थांते निश्चित भाव एबे लज्जाजनक घटना रु बची जाई परथना मयूरभंज जिल्ला। देखो तो समग्र देश में आज बदनाम एक प्रकार बदनाम होती मयूरभंज जिला जोड़ी राष्ट्रपति भाषण दौले से ही समय में विद्युत विभ्राट हवा एक विराट बड़ कथ आम कहवा जहाँकि समस्त को एक प्रकार अपदस्थ कर समग्र देश में मयूरभंज जिला आज अपदस्थ होती समग्र देश सम्मुख में तेणु निश्चित भाव यह दृढ़ कार्यानुषान निवे आरडीसी जो बैठ दौले जे दोषी तदंत कर दोषी विरोध में दृढ़ कार्यानुषान अन्नपटे जब कहवा विश्वविद्यालय पक्षर तीन जनी एक टीम गठन कर जोटे पीजी काउंसिल चेयरमैन रही रजिस्ट्रार रही डेवलपमेंट ऑफिसर रही तीन जनिया टीम 12 तारीख मध्य तदंत कर रिपोर्ट देवे और रिपोर्ट देवापर कार्यानुषान देखा लोक देखाणिया भाव में गोटे आक्शन निजाई सत्यजित जड़े ठिका इलेक्ट्रीसीयन को तो सस्पेंड कर यही काम हो गला अंततः यह अनुभव करेंगे जे समस्ते बेस्ट तत्पर अच्छा समस्ते सीरीयस निश्चित भाव घटना को सीरीयसली नहीं समस्ते एक प्रकार कही पार आरडीसी घन घन बैठक करते टीपीएनडीएल अधिकारी हूँ से विश्वविद्यालय कर्तृपक्ष हूँ कि जिलापा हूँ समस्त को डाक आरडीसी बैठक पर बैठक करदंत कर जिनसर कौन पर यह घटना घटला तेरे प्रारंभिक पर्याय आम कह विश्वविद्यालय कर्तृपक्ष पक्ष जो ठिका इलेक्ट्रीसीयन को कार्य बाहर कर दिया जाए केवल एति से पदक्षेप नहीं विश्वविद्यालय कर्तृपक्ष कुलपति दुख प्रकाश कले एवं टीपीएनओडीएल मध्य तरफर कहगला जे सेमानक तरफर कोनोसी भूल नाही जदि अछि इंटरनल कोनोसी वायरिंग रे प्रॉब्लम थिबो सत्यजित ताले ये कोनो वास्तव रे समस्ते एया चाहुथुले जे हल्का फुल्का तीन दिनिया गस्त शेषरे जेमिथि हेल तो कार्यक्रम सरीबा एवं राष्ट्रपति चली जिबे समस्ते तापर बेस ढिला कार्यक्रम सरीला तीन दिन जो टाइट शेड्यूल समस्त करथिला। देखंतु राजस्थान आमे कहिबा जो वर्तमान समय रे प्रश्न उठुची जदि हॉल रे एसी चालुची माइक चालुची तबे लाइट काई की कटिला क्यों त्रुटि जो लाइट कटिला ता प्रथम तदंत सापेक्ष देखो जो कौन घरे जदि लाइट जाए तबे जदि विद्युत वोल्टेज कमी जाए कि कौन त्रुटि देखा जाए तबे प्रथम आपंकर एसी बंद होता है परवर्ती समय रे आमे लाइट बंद हुए आमे देखिया को पाइछु तबे एठी व्यतिक्रम देखा देछि प्रथमे एसी चलीछि लाइट माइक चलीछि एवं लाइट बंद होइछि तो केउ कारण रो एभरी परिस्थिति सृष्टि हला ता तदर्थ सापेक्ष प्रथम कथा होछि इया द्वितीय कथा होछि जदि टीपीएनओडीएल सेठि कोनोसी कार्य नाही तबे से इडकोल कर्तृपक्ष कौन करथुले सेठि इडको वर्तमान समय रे आमे जहां भीसी हमको सूचना दउथले इडकोल कर्तृपक्ष को मोबाइल स्विच ऑफ अछि कहारि से तो जोगाजोग करा जाई पारु नाही तबे एभली परिस्थिति से माने काहे कि मोबाइल स्विच ऑफ कर रखछन्ति कौन पई एभली घटना घटुछि निश्चित भावे वर्तमान एक बड़ घटना सामना को आसवा को जाउछि एहा पछरे किछि गुटे रहस्य रहिछि काहे कि देखंतु जा टीपीएनडीएल पक्षरु कुआ जाइछि तीन दिन पूर्व धरी सात दिन सात दिन धरी एहा को ट्रायल करा जाइछि जेते कि लोड दबा कथा सेते कि लोड देइ डीजी रे चला जाइछि एवं चारोटी डीजी घटनास्थल रखा जाइथिला परे कन्वोकेशन स्थल रखा जाइथिला जहाँ कि गोटे यूनिवर्सिटी तरफ डीजी दिया जाइथिला गोटे इडकोल तरफ डीजी दिया जाइथिला आउ दुईटी टीपीएनओडीएल पक्षर दिया जाइथिला तो चारोटी डीजी सेतरे उपस्थित रहिथिला तबे ता परे मध्ये एभली विभ्राट हवा निश्चित भाव एक लज्जाजनक घटना निहती यार तदंत सापेक्ष कहीं जदि एसी चली
ସେମାନଙ୍କ ଦାୟିତ୍ୱ ଭିତର ପରିଚୟ ନୁହଁ। ବର୍ତ୍ତମାନ କ୍ଷେତ୍ରରେ ଜଣକୁ କିଭଳି ସମ୍ମାନ ଦିଆଯାଏ, ଜଣେ ଜିଲ୍ଲାପାଳଙ୍କ କ୍ଷେତ୍ରରେ କୌଣସି ଅଧିକାରୀଙ୍କ କ୍ଷେତ୍ରରେ କହିବା ବେଳେ ଲାଇଟ୍ ଚାଲିଯିବ କୌଣସି ହଲ୍ରେ, ତାହା ତ ଗ୍ରହଣ ଯୋଗ୍ୟ ନୁହେଁ। ଯେତେବେଳେ ଦେଶର ସର୍ବୋଚ୍ଚ ପଦରେ ନାଗରିକ ସର୍ବୋଚ୍ଚ ନାଗରିକ ପ୍ରଥମ ନାଗରିକ ଅଭିଭାଷଣ ରଖୁଛନ୍ତି, ସେହି ସମୟରେ ଏଭଳି ଦୃଶ୍ୟ ସମସ୍ତେ କିଭଳି ଗ୍ରହଣ କରିଛନ୍ତି, ଅନ୍ତତଃ 12 ତାରିଖ ସୁଦ୍ଧା ରିପୋର୍ଟ ଦିଆଯିବ, ଅନ୍ତତଃ ଏହାକୁ ତ ଅନେକ ଗ୍ରହଣ କରିବେ ନିଶ୍ଚୟ। ଆମର ବିଭାଗ ଅନେକ ତତ୍ପର ପ୍ରକାଶ କରୁଛି ଏଥିପାଇଁ। ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ତମାମ ସୂଚନା ପାଇଁ। ସତ୍ୟଜିତ ସୋମ ମୟୂରଭଞ୍ଜ ବ୍ୟୁରୋ ହେଡ୍ ଅଧିକ ସୂଚନା ଦେଉଥିଲେ।